चौथी चीज जो बच्चों के अंदर आती है वो है वूप। वूप क्या होता है? जिन बच्चों को बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जिसे हम काली खांसी या पर्टिसिस बोलते हैं, वो हो जाता है तो बच्चों को होते के साथ खांसी आता है। जब बच्चा होते के साथ खांसी करता है तो खांसी के एंड के ऊपर एक लंबा सा गैस आता है जिसको हम वूप बोलते हैं। तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इसको ट्रीट करना जरूरी है। इसको आपका डॉक्टर असेस करेगा और आपको गाइड करेगा मजीद क्या करना चाहिए।